में साउंड इफेक्ट कैसे डाले जाते हैं, जिसे देखकर आप भी कहेंगे क्या बात है सर, क्या बात है सर। सबसे इंटरेस्टिंग जब घोड़ा तबड़क तबड़क दौड़ता है तो यह रही उसके पैर की आवाज। देखो बारिश में बारिश और गर्जने का साउंड ऐसे डाला जाता है। भाई जो जानवर की घास खाने की आवाज आती है ना, वो स्टूडियो में ऐसे शूट की जाती है।